the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. ओ ये क्या गाय माता तो घर के बाहर खड़ी है। ये क्यों खड़ी है? ओ ये क्या है? ये तो डायनासोर और राइनो लग रहे हैं। हमें देखना पड़ेगा, ये तो बहुत ही खतरनाक लग रहे हैं। अरे ये भी डायनासोर यहाँ भी खड़े हैं। ओहो, अब देखना पड़ेगा क्या करना है। ये ट्रैक्टर ट्रॉली किस लिए यहाँ पे खड़े हैं? मुझे लग रहा है ये डायनासोर को पकड़ने के लिए खड़े हैं। ओ चलो जल्दी से लेके चलते हैं, फिर हम ये वाला ट्रक मिनी ट्रक लेके चलते हैं और डायनासोर को पकड़ के लेके आते हैं। चलो पहले हम पकड़ते हैं येलो वाले डायनासोर को, देखते हैं ये कहीं भागता तो नहीं है। अब हम लेके चलते हैं जेसीबी बकचोई। चलो जेसीबी लेके चलते हैं हम, जल्दी से इसको पकड़ते हैं, देखते हैं कि ये कहीं भागता तो नहीं है। ओ इसे तो हमने पकड़ लिया है और इसकी पूंछ पकड़ के हम उठा के इसमें डाल देते हैं ट्रक में। चलो इसको छोड़ आते हैं और अब हम लेके चलेंगे दूसरा ट्रक या ट्रैक्टर ट्रॉली। चलो हम रेड वाला ट्रैक्टर ट्रॉली लेके चलते हैं। अरे वाह, इसमें तो मज़ा आ जाएगा, ये बहुत प्यारा ट्रैक्टर ट्रॉली है। अब हम पकड़ते हैं हरे वाले डायनासोर को, ये बहुत तंग कर रहा है हमें। चलो हमने डायनासोर को पकड़ लिया है, अब जेसीबी को हम खड़ा कर देते हैं। चलते हैं, अब बहुत सारे दूसरे डायनासोर्स को भी हमने पकड़ना है। चलो पहले हम इसको खड़ा करके आते हैं और दूसरे डायनासोर्स को पकड़ने के लिए हमें येलो वाला ट्रक लेके जाना होगा, टाटा ट्रक। अरे वाह, ये तो टाटा डंपर है, हमें इसे ही लेके जाना होगा। जल्दी से हम दूसरा जेसीबी, चलो अब हम नीला वाला जेसीबी लेके चलते हैं। हमें दूसरे वाले डायनासोर्स को भी जल्दी से लोड करना होगा येलो वाले टाटा वाले ट्रक में। ओ ये ट्रैक्टर ट्रॉली क्या कर रहे हैं? चलो इसे हम बाद में देखते हैं, पर पहले हमें यहाँ ऊपर इसको चढ़ाना होगा जेसीबी को। अरे वाह, ये तो बड़े आराम से चढ़ गया। जल्दी से नीले वाले राइनो को हम पकड़ते हैं, ये तो गैंडा है, मोटा है बहुत। चलो ये हमारे बड़े ट्रक में लोड हो गया है। जल्दी से हम ये वाले डायनासोर को भी जल्दी से हम ट्रक में लोड करते हैं। अरे वाह, लोड हो गया। अरे वाह, बहुत हैवी ट्रक हो गया होगा, हमें देखना है रास्ते में कहीं दिक्कत ना हो। पर ये क्या, ये तो बहुत ही आराम से जा रहा है हमारा टाटा डंपर। ओ वाह, मज़ा आ गया, टाटा डंपर ने तो बहुत ही आराम से। अरे ये ट्रैक्टर ट्रॉली क्या कर रहा है अब? अरे हमें समझ में आ गया है, ये ट्रैक्टर ट्रॉली इसलिए है क्योंकि इसमें हमें लाल वाला राइनो लेके जाना है। चलो हम इसे लोड करते हैं। लाल वाला राइनो भी बहुत हैवी है, इसलिए देखिए ट्रैक्टर ट्रॉली आगे बढ़ गया एकदम। अरे बहुत ज़्यादा लोड हो गया है राइनो का, हमें देखना होगा, बहुत ही प्यार से उतारना होगा हमें इसे। अरे ये क्या, अरे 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 ये तो आगे खिसक आया राइनो। चलो कोई बात नहीं, हम इसे भी छोड़ देते हैं और देखते हैं कि और क्या है। अरे एक राइनो तो बच गया, राइनो है या डायनासोर है, उसका बच्चा बच गया है। हमें देखना है कि ये क्या है। ये तो हमें डायनासोर ही लग रहा है, छोटा वाला डायनासोर। चलो हम इसे भी छोड़ देते हैं, जल्दी से ट्रैक्टर ट्रॉली लेके चलते हैं, कहीं वो दूसरे वाले डायनासोर भाग ना जाएं। चलो जल्दी जल्दी चलो, ओके चलो जल्दी जल्दी चलो।